सभी भाइयों को सुरेंद्र सनसनीवाल की तरफ से नमस्कार। काफ़ी सारे भाइयों के मेरे पास फ़ोन आ रहे थे कि लक्ष्मी डेयरी फार्म का जो दारा बुल है उसकी वीडियो हमें दिखाइए, उसको हमें दिखाइए। बहुत सारे काफ़ी दिनों से, लगभग 4-5 महीनों से मेरे पास फ़ोन आ रहे थे। तो अभी हम आपको ये आज दारा बुल है लक्ष्मी डेयरी फार्म का, जो कि पंजाब का डेयरी फार्म है, ब्रीडिंग के ऊपर काम कर रहे हैं। बहुत ही बढ़िया दारा के बारे में डिटेल से बात करें उससे पहले मैं कहना चाहूँगा कि जो भी भाई हमारे साथ नए जुड़े हैं वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि हम जो भी नई वीडियो लेके आएँ, जो भी शानदार पशु आपको दिखाएं, उसका नोटिफिकेशन, उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे, उसकी जानकारी आपको मिले। अभी बरिंदर भाई साहब से बात करेंगे डिटेल से इस बुल के बारे में और पूरी डिटेल से इनसे पूछेंगे। तो बरिंदर भाई साहब ये बताइए कि दारा की उम्र कितनी होगी? दारा जी अक्टूबर में लगभग 4 साल का हो जाएगा। अच्छा, अभी 4 साल से कम है इसकी उम्र। और जो इसकी माँ है वो बहुत ही फेमस भैंस है रानी, उसके बारे में भी आज बबल भाई से ही पूछेंगे। उसकी हमने वीडियो भी डाल रखी है अपने चैनल पे, और दोबारा से पूछेंगे बबल भाई से रानी के बारे में। एक बार बताना भाई साहब। देखो जी, दारा सुंदर है, तगड़ा है, ब्यूटीफुल है, ये इसकी अलग खासियत होगी। लेकिन सबसे मोटी खासियत जो इसकी ये है कि ये रानी का बच्चा है। रानी वो भैंस है जिसने जिस टाइम लोगों ने 24 किलो दूध को बहुत ज्यादा मान्या करते थे, 24 शेरी अभी उसकी भैंस तो फलान है, धिंगड़ है, मतलब उसका रुक्का होता था पूरे पंजाब हरियाणा में। उस टाइम पे उस भैंस ने 26 किलो के ऊपर 26 किलो 357 ग्राम हजारों लोगों के बीच में रिंग में निकाले। और एक रानी एक ऐसी पहचान बन गई भैंस की, मुरा भैंस की, के मतलब, और ऐसी वो भैंस है, कर्मों वाली भैंस है, जिस मतलब हमारे को उसने बहुत कुछ दिया। हमारे पास कुछ शब्द नहीं है उसके बारे में बोलने के लिए। उस भैंस की वीडियोस भी सारे भाइयों ने देखी हैं और उसके बारे में जानते भी सारे। रानी के बारे में मैं बताना चाहूँगा, रानी का एक बुल भी है बड़ा, इससे बड़ा, दारा से बड़ा है 1 साल, और उसका नाम है सिकंदर। वो भी बहुत ही फेमस बुल है। सिकंदर की काफ़ी सारी कटड़ियों की हमने वीडियो अपने चैनल पे दिखाई हैं, कम से कम भी 4-5 कटड़ियाँ 6 कटड़ियाँ दिखा चुके हैं। सिकंदर की कटड़ियों की खासियत ये है कि वो नीचे की बहुत ही शानदार आती हैं। जो उसके थनों का गैप है, जो अडर बनने की क्वालिटी है, जो चमड़ी है, रिंकल्स हैं अडर की जगह, वो काफ़ी अच्छे आते हैं। तो अभी दारा की कटड़ियाँ आने लगी हैं, तो इन फ्यूचर हम दारा की भी कटड़ियाँ आपको दिखाएंगे। और ये देखिए बहुत ही शानदार बुल, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। ये देखिए दारा, जो इसकी ब्यूटी है, आपको डिटेल से एक एक चीज़ दिखाते हैं दारा के बारे में। सींग देखिए बुल का, बहुत ही शानदार। और जो गर्दन है वो देखिए काफ़ी लंबी है गर्दन, और ऊंचाई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। अभी देखिए चौड़ाई, जो पीठ है उसकी लंबाई और चौड़ाई काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। बरिंदर भाई साहब, जो दारा है आपका बुल, इसको आपने किसी मेले में भी पार्टिसिपेट करवाया है? हाँ जी, ये 2016 दिसंबर में मेला लग गया था, लगभग 2017 का मेला था। हाँ, नेशनल लाइफ स्टॉक मुक्तसर में। हाँ, नेशनल लाइफ स्टॉक चैंपियनशिप मुक्तसर में ये 2 दान में फर्स्ट पोजीशन आई थी। अच्छा, तो आगे भी इस बार भी कोई कंपटीशन में ले जाने की सलाह है अडल्ट बुल में? देखो जी, वैसे तो सबसे बढ़िया बात है कि बहुत अच्छे रिकॉर्ड का, टॉप रिकॉर्ड का, और ब्यूटी सामने है। लोगों के दिलों में और हमारे दिल में तो ये बना बनाया चैंपियन है। लेकिन इसके बारे में हम निर्णय लेंगे। शायद हो सकता है कि इस बार ये नेशनल लाइफ स्टॉक चैंपियनशिप में बाहर निकाल लिया जाए, क्योंकि ये जिस जगह पे आज खड़ा है, मेलों के रिंग में तो देखो जी, किसी को भी पकड़ के ले जाओ नाथ में। इस जगह के आने के लिए मतलब आपको पता ही। मैं देखने वाले भाइयों को बता रहा था कि जो CIRB का जो सीमन बैंक है, वहाँ पे एंट्री करना भी किसी चैंपियन बनने से कम नहीं है, उससे भी बड़ी बात है। चैंपियनशिप में तो कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है, लेकिन एक सरकारी संस्था जो कि बहुत ही बड़ी और नामी गिरामी संस्था है CIRB हिसार की, वहाँ पे एंट्री करना अपने आप में एक चैंपियन बनना ही है। बिल्कुल जी, आप जैसे बोल रहे हो चैंपियन बनना के बराबर है। देखो, चैंपियन तो हर साल में 15 निकल आते हैं जी। कोई इस मेले का, कोई उस मेले का। यहाँ पे जी दूध का रिकॉर्ड देख के, DNA टेस्ट करके
सारी हर एक तरह की बीमारियों का टेस्ट करके फिर यहाँ बुल आता है। और अगर हम इसे मेले के लिए निकालते भी हैं तो हम चाहे एक दिन के लिए इसे लेके जाएं, पहले 1 महीने अलग क्वारंटाइन में रखा जाएगा जहाँ बाहर, फिर दोबारा टेस्ट होंगे इसके, क्योंकि मेले में जाता है, इतने लोग आते हैं। वैसे तो हम बहुत ज्यादा प्रिकॉशंस रखेंगे कि बुल के पास कभी किसी को आने नहीं देते हैं, हमारे जानवरों के पास हम दूर से लोग देख लेते हैं, सारा कुछ दिख ही जाता है, लेकिन बहुत ज्यादा टेस्ट दोबारा पास करके इधर आना पड़ेगा। बिल्कुल, जो दोबारा से वही प्रोसेस अपनानी पड़ेगी। और इसका सीमन प्रोडक्शन यहाँ पे लगातार पिछले 1.5 साल से सीमन प्रोडक्शन में है। CIRB के सीमन के बच्चे भी आने शुरू हो गए हैं। और हमारे लिए बहुत मान वाली बात है कि जो CIRB का एनक्लोज्ड हाई सिक्योरिटी एरिया है, इसमें हमारे ही 3 बुल है, 3 ही प्राइवेट बुल है, सिकंदर, दारा और कोहिनूर। और बड़े मान वाली और भगवान की कृपा वाली बात है कि ये लक्ष्मी डेयरी फार्म के ही तीनों बुल है। और यहाँ पे किसी बंदे की एंट्री नहीं होती जी, जैसे कोई बाहर से आई जी बुल दिखा दो, किसी को एंट्री नहीं दी जाती। हम भी जब आते हैं, ये हमारे पैरों पे शू कवर देख लो, ये देखिए, ये हमें पहन के पूरी तरह हाथ सैनिटाइज करके साफ करके फिर हम यहाँ पे आ पाते हैं। हमारे लिए भी बहुत, चाहे हम बुलों के मालिक हैं, लेकिन जो एक मतलब प्रोटोकॉल है वो हमें भी पूरी तरह फॉलो करना पड़ता है। और देखो ऐसे ही मतलब जो बाहर से कई बार सीमन बन जाते हैं, वो काम ज्यादा ठीक नहीं है। और सीमन बने तो सरकारी सीमन बैंक से बने तो यही अच्छी बात है। बिल्कुल। बरिंदर भाई साहब, इन फ्यूचर जो लक्ष्मी डेयरी फार्म का क्या लक्ष्य है कि आप किस चीज़ को लेके चल रहे हैं? जो सीमन बनवा रहे हैं आप, सिकंदर के, दारा के, कोहिनूर के, या और भी अगली जनरेशन के बुल आपके पास तैयार हैं, तो आप एक पशुपालन का जो काम है, एक फार्मर जो एक ज़मीन से जुड़ा हुआ फार्मर है, उसके बारे में आपके क्या विचार हैं? देखो जी, सबसे पहले तो हम दूध के रिकॉर्ड को लेके चलते हैं। अच्छे दूध के रिकॉर्ड हैं, चलो हमारे बुल्लों में मिल्क प्लस ब्यूटी आ गई। अगर अच्छी कटड़ी पैदा होती है, सुंदर कटड़ी पैदा होती है, कोई किसान उसे ब्याने से पहले भी बेचना चाहे तो अच्छी मोल की बिकेगी। और हमें पूरा विश्वास है कि हमारे बुल्स इतनी अच्छी लाइन के, देखो रानी इतनी दूध की है, रानी की बहन है हमारे पास, वो इस बार नेशनल लाइफ स्टॉक चैंपियनशिप में आएगी, तो उससे भी ज्यादा दूध की, जो सिकंदर और दारा की मौसी होगी। हमारी कोशिश यही है कि अगर हमारे इस मान लो प्रयास से लोगों के घर में अच्छी चीजें पैदा हो जाएं, अच्छे दूध की चीजें पैदा हो जाएं, तो हमारे लिए कोई खुशी की अंत नहीं होगी। बिल्कुल। और हम कामयाब, आज हम अपने आप को एक पैसा भी कामयाब नहीं मान रहे जी, हमारी मेहनत है। जिस दिन हमारे जोटों के रिजल्ट आ गए, लोगों के घरों में मतलब 50,000 वाली भैंस से 1.5-2 लाख के पशु पैदा होने लग गए, हमारी कामयाबी उसी दिन हुई। बिल्कुल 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 सही बात किया, जो मैं बार बार हर वीडियो में हर फार्मर को जो मैं बात बताने की कोशिश करता हूं, छोटे बड़े फार्मर को, कि एक ब्रीडिंग पे काम कीजिए, अच्छे बुल का सीमन का प्रयोग कीजिए। उसी बात को आगे बढ़ा रहे हैं बरिंदर भाई साहब। और एक फार्मर को तभी फ़ायदा होगा जब उसके घर 10 किलो दूध वाले भैंस से 12 किलो की, 15 किलो की, 18 किलो की कटड़ी निकलेगी। एक फार्मर के घर पे एक नॉर्मल भैंस से अच्छे सुंदर और अच्छी दूध की लाइन के कटड़ियाँ पैदा होंगे। उसी दिन हम इस लाइन को, इस धंधे को कामयाब मानेंगे। और मैं सुरेंद्र भाई आपको एक भी और भी बात बता देना चाहता हूँ। जैसे हमारे पास बुल है, सिकंदर है, दारा है, बहुत सी दूध की भैंसें हैं। 2 भैंसों का रिकॉर्ड हुआ रानी तन्नू का, और बहुत सी भैंसें हैं जो रिकॉर्ड में आने हैं। हम ये मतलब चुपचाप अपना काम कर रहे हैं, अपनी चीज़ हमने दिखानी जरूर है, लेकिन हमने कभी ये नहीं किया भी फलाना बुरा है, फलाना तींगड़ है। कई लोगों की आदत होती है। और देखो ये तो जो चीज़ है, ऐसी चीज़ दूसरी पैदा नहीं होती। पैदा होने को कुछ भी हो जाए, लेकिन आज के दिन पे ये दिख रही है चीज़ है। लेकिन भगवान ने हमें इतनी चीज़ें दी हैं, साथ ही साथ सहनशीलता भी दी। और बहुत से लोग हमारा साथ दे रहे हैं, हजारों लोग सीमन यूज़ कर रहे हैं। 8 स्टेट में हमारा सीमन चल रहा है। हम सारे भाइयों के बहुत बहुत धन्यवाद। और कुछ भाई जो है मतलब जो हमें कई बार नेगेटिव कमेंट भी करते हैं हमारे ऊपर। हम आप सबके कमेंट्स देख रहे हैं और हमें आप पे कोई भी गिला शिकवा भी नहीं। अगर कोई ना कोई, कईयों की बेफालतू में आदत होती है, कई लोग अपना जायज भी बात कह लेते होंगे। एक बंदे का मेरे पास मैसेज आएगा, आप इनके जवाब क्यों नहीं देते? देखो हमारे पास इतनी बढ़िया चीजें हैं, अगर हम लोगों से दूसरों की तरह लड़ भिड़ के ये बुरा है जी, फलान है जी, दिंगड़ है, ऐसे ऐसे करके जवाब दें तो मजा क्या है? हम काम कर रहे हैं इतनी ईमानदारी से और इतने दिल से काम कर रहे हैं, हम जानते हैं। और अगर हमारी चीज में दम होगा, हमारे काम में दम होगा, तो कोई क्या बोलता रहे, हमारे जो एक रत्ती पैसा फर्क नहीं पड़ता है। अगर हमारी चीज में दम नहीं है और हम बकवास करता फिरूं, मैं एक ग्रुप में वहाँ लड़ता फिरूं, कोई व्हाट्सएप ग्रुपों में लड़ता फिरूं, अगर मेरी चीज में कमी होगी ना जी, तो जितना मर्जी लड़ लूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
बिल्कुल। इसीलिए हम पॉजिटिव कमेंट बहुत प्यार से लेते हैं, नेगेटिव कमेंट भी हम बहुत प्यार से लेते हैं। सबका, नेगेटिव वालों का भी धन्यवाद बोलते हैं, और यही कोशिश है कि अपना काम करते जाएं, रिजल्ट आपके सामने हो। बिल्कुल। बबल भाई साहब, एक बात बताइए कि आपके जो लक्ष्मी डेयरी फार्म के 3 बुल हैं CIRB हिसार में जिनका सीमन तैयार हो रहा है, तो आप अपने जो आपकी पर्सनल क्या थिंकिंग है कि आप सबसे फेवरेट किसको मानते हैं अपने नज़रिए से? देखो जी, आपका क्वेश्चन तो थोड़ा कसूता है। मेरे हाथ में इस टाइम दारा है, और दारा बेचारा एक ऐसा बुल है, ऐसा ठंडे स्वभाव का, और ऐसी चीज़ है कि इसको देख के तो किसी का भी, दुश्मन का भी मन मोहित हो जाए। हाँ। जो वैसे दूर दूर मतलब कुछ भी बोलता रहता हो, लेकिन देख ले एक बार तो सीमन तो इसी का लगाएगा। लेकिन पर्सनल लगाव जो मेरा बहुत ज़्यादा सिकंदर के साथ है, शुरू से ही पता नहीं क्या बात है उसमें एक अलग फीलिंग आती है, अलग चीज़ है वो। और जिस दिन मतलब इन बुलों की कटियां दूध पे आ जाएंगी, दारा भी बहुत बढ़िया रिजल्ट देगा, सिकंदर भी बहुत बढ़िया रिजल्ट दे ही रहा है, आने वाले दूध पे भी आ जाएंगे। बाकी इस बात का बाखूबी रिजल्ट तो उसी दिन निकलेगा। लेकिन तीनों ही अच्छे हैं, और सिकंदर, दारा, कोहिनूर मैं बोलूँगा तीनों ही मेरे फेवरेट हैं। क्या किसी को बोलूँ। बरिंदर भाई साहब, ये बताइए कि जो हमारा भारतीय किसान है, जो पशुपालक है, उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे? देखो, संदेश तो अब बुल अपने हाथ में है तो इसी के रिलेटेड ही दे देते हैं। वैसे तो बहुत संदेश दिए हैं। बात ये है कि अगर आज हम बुल की वीडियो बना रहे हैं, और बहुत ही सौभाग्य की बात है हमारे लिए भी कि ये बुल आज मेरे हाथ में है, और आपके लिए ये है कि आपके पास इनका सीमन पहुंच रहा है। देखो, जो बुल चूज करने हैं वही चूज करो जो अच्छे रिकॉर्ड के हैं, साथ में ब्यूटी भी मिल जाए तो सोने पे सुहागे वाली बात है। और जो सीमन यूज करना है वो यूज करो जो सरकारी सीमन बैंक में सीमन बन रहा है। कई तरह के, कई बार डिजीज होते हैं, जैसे आज ही कोई बुल बाहर निकाल लिया और उसने आज ही डिजीज पकड़ दिया। अगर बुल ऐसे लोगों में घूमता है, जब बाहर जाता है, उसका तो हर डेली टेस्ट चाहिए। बिल्कुल। और सीमन वो यूज करो। देखो, कई बुल ऐसे भी होंगे, फॉर एग्जाम्पल भाई हमें भी किसी का सीमन यूज कभी करना पड़ जाए, मैं एक अपने तौर पे लगा के दे रहा हूँ भी, हमारे पास ऐसी कटड़ियाँ तैयार हो जाए कि हम सारी इनब्रीडिंग होती हो, कोई भी कटड़ी पे हम सीमन ना यूज कर पाते हो, चाहे भाई साहब 40 किलो दूध का रिकॉर्ड का बुल आएगा, उसका सीमन ही हम आगे यूज करेंगे। अगर हमारी अपनी ऑप्शन खत्म हो जाती है, जिसका सीमन सरकारी सीमन बैंक में बनेगा, चाहे उसका रिकॉर्ड 20 किलो क्यों ना हो, क्योंकि हमने उसकी बच्चेदानी में बीमारी नहीं छोड़नी। बिल्कुल। हमने आगे लंबे समय तक अपने पशु पालने हैं और बीमारी रहित पालने हैं। बिल्कुल। एक बात और छोटी सी पूछना चाहूँगा, थोड़ा छोटे शब्दों में बताना। आपने इनब्रीडिंग जो शब्द का प्रयोग किया है, बहुत सारे जो किसान हैं अपने हरियाणा के, पंजाब के, उनमें से भी मैं सभी को नहीं कहूँगा, बहुत सारे भाइयों को तो पता है, लेकिन जो एक आम पशुपालक है उसको इनब्रीडिंग का पता नहीं होता कि इनब्रीडिंग क्या चीज़ होती है। थोड़ा सा उस पे और हाईलाइट कर दे थोड़ी बात में। इनब्रीडिंग मतलब जैसे अपने इंसानों में होता है कि बंदे की शादी कभी रिश्तेदारी में नहीं होती, क्लोज में, और दूर की में भी नहीं होती। आमतौर पे तो 5 पीढ़ियां बोली जाती हैं। मैं लॉ का स्टूडेंट हूँ, तो हिंदू लॉ में 5 पीढ़ियां रखी जाती हैं। इसी तरीके मतलब कोई बुल है, मतलब कोई भैंस है, जिस बुल की है उसका सीमन न यूज हो, उसके भाइयों का, उसके परिवार का कभी सीमन नहीं यूज होना चाहिए, और अलग लाइन का होना चाहिए। जैसे कि हिंदुओं में होता है कि 2, 3, 4 गोत्र टाले जाते हैं, तो उसी तरीके से एक जो बुल है, जो जैसे कि दारा बुल है, इसकी माँ है रानी, ना तो उस पे सीमन यूज होना चाहिए इसका, और जो इसकी बेटियां हैं ना उस पे, ना सिकंदर की बेटियों पे होगा। हाँ बिल्कुल, इसी तरीके काम चलेगा। और दूसरे मतलब बाहर की लाइन का बुल यूज करना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है जी। तो ये इनब्रीडिंग वाला भी बहुत सारे भाइयों का जो सवाल आने वाला था, मेरे को ज़्यादा फेस करने पड़ते हैं सवाल, वो भी आज क्लियर हो गया है। और पीछे भी बहुत सारे भाइयों का मेरे पास ये सवाल आया था, और एक जवाब देना एक वीडियो में बढ़िया रहता है, कमेंट्स में जवाब देना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। ये देखिए, आज हमने आपको दारा बुल, जो बहुत सारे भाइयों की डिमांड थी कि दारा बुल हमें दिखाइए, लक्ष्मी डेयरी फार्म पंजाब का जो दारा बुल है वो दिखाइए, आज हमने ये बुल आपको दिखाया। इसकी माँ के आपको रिकॉर्ड्स बताए, बहुत काफ़ी जो चैम्पियन भैंस है रानी, उसका ये बेटा है, और काफ़ी शानदार बुल है जो मिल्क लाइन और ब्यूटी लाइन दोनों के
मिला के इसका कोई मुकाबला नहीं है। आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना आपको कैसा लगा ये बुल। और जितने भी भाई, मैं दोबारा कहूँगा, हमारे साथ नए जुड़े हैं, मैं उनको कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि हम जो भी नई वीडियो लेके आएँ उसकी जानकारी आपको मिले, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। इसके साथ साथ मैं जितने भी भाई हमारे देश विदेश से हमारी वीडियोज़ को देख रहे हैं, अगर उनको हमारा काम पसंद आ रहा है तो आप इन वीडियोज़ को जहां भी आप शेयर कर सकते हैं, फेसबुक पे, व्हाट्सएप के ग्रुपों में, वहां शेयर कीजिए। और मैं कहना चाहूँगा कि जो आप हमें इतना सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे 3 लाख सब्सक्राइबर हो गए हैं यूट्यूब के ऊपर और काफ़ी थोड़े टाइम में हुए हैं। ये सारी जो हमारे साथ आप बने हुए हैं इतना दिल से, मैं उन सभी भाइयों का शब्दों में बयान नहीं कर सकता किस तरीके से मैं आपका धन्यवाद करूं। सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए, और सभी भाइयों को मेरी तरफ से नमस्कार।